नमस्कार फ्रेंड्स, वेलनेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आई हूँ कोल्ड एंड कफ का ट्रीटमेंट। कोल्ड एंड कफ, आजकल मौसम चेंज हो रहा है, सबको सर्दी खांसी लगी हुई है और इसका ट्रीटमेंट आप घर बैठे ही कैसे कर सकेंगे बताती हूँ। ये देखिए, दो हमारी ये मिडिल फिंगर, ठीक है, इस पे हम ट्रीटमेंट करेंगे। मैं मार्क करके बता देती हूँ, फिर आपको बताऊँगी कि आपने क्या इस पे अप्लाई करना है, ठीक है। मैं आपको मार्क करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये मैंने हमारा जो जॉइंट है, ये हमारा जॉइंट है और ये जॉइंट है। ये जॉइंट पे आपने होलो सर्कल मैंने करा हुआ है, इस जॉइंट पे भी होलो है, ये बीच में दो सॉलिड है, ठीक है। इसी तरह मैं आपको दूसरे हैंड पर भी करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ठीक, यहाँ आएगा। राइट हैंड पे लगाएंगे तो थंब साइड आएगा, लेफ्ट हैंड पे लगाएंगे तो भी थंब साइड पे आएगा। आपने हैंड ऐसे, हमारे हैंड ऐसे रखने हैं। जब आप लगाएंगे तो आपका हैंड ऐसे है तो ये थंब साइड आ गया। अगर आप ऐसे हैंड रखते हैं तो ये भी थंब साइड आ गया। ये इस पे मैग्नेट आपने लगाने हैं। ये मैग्नेट है, एक साइड वाइट और दूसरी साइड येलो है, ठीक है। आपको बताती हूँ कौन सा मैग्नेट कहाँ लगाना है। ये हमारी जो ये जॉइंट है, ये जो हमारे जॉइंट है, यहाँ दोनों जॉइंट पे आएगा वाइट मैग्नेट। यहाँ दोनों जॉइंट पे वाइट मैग्नेट आएगा और जो बीच में है दो स्पेस, दो मार्किंग करी हुई है, इस पे आएगा येलो। यानी दो वाइट विजिबल होने चाहिए और दो येलो विजिबल होने चाहिए। मैं आपको लगाकर भी दिखा देती हूँ। आप इसको दोनों हैंड पे करेंगे। आपने जो जॉइंट के बीच डिवीज़न करनी है वो आपने बिल्कुल बराबर करनी है। आप जो पॉइंट लगाएंगे फिर उसके अकॉर्डिंग आप मैग्नेट लगाएंगे। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, जॉइंट पे आ गया, ये जॉइंट है ना, जॉइंट पे आ गया वाइट, ये वाले जॉइंट पे आ गया वाइट और इस जॉइंट के बीच दो स्पेस बराबर डिवीज़न में लेनी है, वहाँ पे आ गया येलो, ठीक है। इसी तरह जो हमारा राइट हैंड है, राइट हैंड पे भी ऐसे ही करेंगे, ठीक है। ये देखिए, दो जॉइंट पे आपने लगाना है वाइट और इनके बीच जो लगाएंगे आप येलो विजिबल। मैं इस पर भी लगाकर दिखा देती हूँ। आपने दोनों हाथों पे लगाना है। इससे क्या है, आपका कोल्ड एंड कफ ठीक हो जाएगा। आपको 2-3 दिन करने की ज़रूरत पड़ेगी और आराम आ जाएगा। इसको 8 से 8 घंटे इसको लगा सकते हैं। आपको मैं ये बता भी दूंगी कि कौन सी मेरिडियन है और कौन से
पॉइंट है, क्योंकि जो थेरेपी करना जानते हैं उनको पता चल जाएगा कि हमने क्या ट्रीटमेंट दिया हुआ है। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये जॉइंट पे आ गया वाइट, इस जॉइंट पे भी वाइट, इसके बीच दोनों साइड दो आगे येलो, ठीक है, इधर भी ऐसे ही आ गया वाइट, ये भी वाइट, ये येलो, ठीक है। ये आप ऐसे करेंगे और आपको कोल्ड एंड कफ में आराम आएगा। इसका मैं ट्रीटमेंट बताती हूँ कि क्या है। बोथ मिडल फिंगर, 5th वर्टिकल मेरिडियन, 3 6 स्टोन, 4 5 सीडेड, ठीक है। आपको वर्टिकल मेरिडियन तो आती होंगी, जो थेरेपिस्ट है उनको तो वर्टिकल मेरिडियन का पता है, ठीक। लेफ्ट हैंड है तो थंब साइड, राइट हैंड है तो भी थंब साइड, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और आगे भी फॉरवर्ड कर दीजिए, क्योंकि आजकल सबको कोल्ड एंड कफ हो रखा है, उनको इससे आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।